तो यार बच्चे वगैरह चेक करते हैं जाके सुबह से, जो लाइट वगैरह तो नहीं है तो ब्रूडर जो है वो तो बंद हो जाता है लाइट के बगैर। तो चेक करते हैं बच्चों की क्या कंडीशन है। तो माशाल्लाह से बच्चे जो हैं वो परफेक्ट है, ठीक है, भूखे हुए हुए हैं और मांग रहे हैं कि फीड शीड करवाओ इनको। तो बच्चे माशाल्लाह से जो है ये देखें, इस तरह के बच्चे जो है ना हेल्दी एक्टिव बच्चे होने की निशानी है कि किस तरह जो है वो फीड मांग रहे हैं। मोबाइल जो है वो गिर गया। तो यार कार्टन जो है वो मेरे पास एक पड़ा है जिसमें बच्चे भेजने हैं, लेकिन मुझे छोटा लग रहा है। तो अगर ट्राई करते हैं, अगर तो मिल जाता है कोई कार्टन तो ठीक है, वरना फिर इसी में जो है ना बच्चे भेज देंगे। एक ग्रे पैरेट है जो कि मोबाइल गिरने से डर गया कि क्या हो गया, कुछ नहीं हुआ। तो चलते हैं यार, जाते हैं ट्राई करते हैं, अगर कार्टन थोड़ा सा अच्छा मिल जाता है इससे तो वो ले आते हैं, वरना फिर लास्ट वाली यही है कि इसी में जो है ना वो भेजते हैं। फिर इसको हम क्लोज कर देते हैं, तो चलते हैं फिर। तो यार ये कार्टन जो है ना फाइनली मिल गया है और इसमें जो है वो डालते हैं बच्चे वगैरह, और क्या प्रोसेस है वो सारा शेयर करता हूँ आपसे। तो यार कार्टन तो मैं ले आया हूँ, लेकिन भाई कह रहे हैं कि आपने हमें जो कार्गो लगवाना है तो 2 के बाद ही लगवाना है। तो यार अभी तो हमारे पास टाइम है, तो अपनी बर्ड्स एवरी में चलते हैं। ये काले चने जो हैं ये हमने भिगोए हुए थे और ये अब काफ़ी नरम हो गए हैं क्योंकि मैंने इनको बॉयल भी कर दिया था। तो यार इस तरह के डालने, आप देख सकते हैं कि किस नरम हुए हुए हैं। काफ़ी जो भाई हैं वो बस पानी में रख के डाल देते हैं जो कि सख्त होते हैं। तो इस तरह के आपने डालने हैं, देखिए किस तरह जो है वो प्रेस करने से जो है ना ये मैश हो रहे हैं। तो इस तरह के जो है ना आपने यूज़ करवाने हैं। तो ये चलते हैं अपनी बर्ड्स एवरी में, उनको डालते भी हैं, ठीक है, और आपसे बाकी का प्रोसेस भी शेयर करता हूँ। तो यार उसके बाद फाइनली मैं आ गया हूँ अपनी एवरी में। सबसे पहले जो एवरी में आगे काम चेक करना होता है वो सबसे पहले अपने सारे ब्रीडर पेज को देखना होता है कि सारे जो हैं वो परफेक्ट हैं, ऑल ओके हैं। उसके बाद देखने के बाद फाइनली जो बारी आ जाती है वो 1 बाय 1 करके उन बॉक्सेस को चेक करना होता है जिसमें भी छोटे छोटे बच्चे जो हैं वो निकलना स्टार्ट हुए हुए होते हैं। तो यार ये माशाल्लाह से छोटे छोटे बच्चे निकले हुए हैं, ये ब्लू रिंग नेक के माशाल्लाह से बच्चे हैं। तो सबसे पहले ये काम होता है कि बच्चे देखना जो कि पेज के आए हुए होते हैं। तो यार इस पेज ने हमारे पास बड़ा अच्छा रिजल्ट दिया था। इसके आधे बच्चे हमने नीचे ग्रीन को दे दिए थे और 4 बच्चे तकरीबन नीचे पाल रहे हैं और 3 बच्चे ये पाल रही है, साथ एक राह का बच्चा भी ये पाल रही है। और उसके बाद माशाल्लाह से सारी एवरी को चेक कर लेते हैं। खिड़कियाँ वगैरह अब मैं बंद नहीं करता, खिड़कियाँ जो अब डेली बेस पे खुली रहती हैं क्योंकि मौसम जो काफ़ी चेंज हो गया है। तो ये जो फीमेल है अभी देखते हैं कैसे आई है। तो बच्चे जब निकले होते हैं तो फीमेल इसी तरह एग्रेसिव हुई होती है। इसकी हरकत आपने चेक किया कि किस तरह ये जो एग्रेसिव हुई है। तो बच्चे जो हैं वो इसके माशाल्लाह से आए हुए हैं और काफ़ी अच्छा जो है वो ग्रो कर रहे हैं। तो फीमेल जो है बहुत ज़्यादा एग्रेसिव है। तो यार उसके बाद जो पहला काम होता है वो पानी चेंज करना है। सारे पेज का पानी भी चेंज करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि किस तरह चेंज करता हूँ। तो यार इस तरह से जो है 1 बाय 1 करके जो है वो हमने सारों का पानी जो है निकालना है और इसमें जो है वो पानी डालना है, इससे एक दफ़ा इसको खंगालना है, ठीक है, और उसके बाद दोबारा इसको पानी लगाना है, ठीक है। 1 बाय 1 करके सारे। सबसे पहले हम पॉट को वॉश करेंगे। बच्चे जो हैं इन बॉक्सेस में भी आए हुए हैं, यहाँ से खुलते हैं या नहीं। तो ये देखिए माशाल्लाह, तो बच्चे जो हैं वो सारे बॉक्सेस में तकरीबन आए हुए हैं हमारे पास। बॉक्स अभी बंद नहीं हो रहा, फाइनली जो है वो बॉक्स बंद हो गया। तो यार सेम इसी प्रोसेस में जो है ना वो सारों का हमने 1 बाय 1 करके पानी लगाना है, उतारना है और नया लगाना है। और काफ़ी जो भाई हैं वो पूछ रहे हैं कि यार ये जो आपने येलो वाटर है ये क्या है। तो यार ये डी ब्रीडर है। ये जो पेज मेरे पास एक क्लच कर जाते हैं उसके बाद जब सेकंड क्लच के लिए इनको डी ब्रीडर यूज़ होता है। और डी ब्रीडर की क्वांटिटी मैंने बताई थी 1 लीटर में 1 ग्राम है। तो सिर्फ उन्हीं पेज को लगाना है जो आपके पास ब्रीड ना कर रहे हो। और आपने 15 से 20 दिन का लगातार इनको
डी ब्रीडर का कोर्स करवाना है, उसकी वजह फीमेल अंडे देने लग जाए तो 15 दिन का डी न्यूट्रिकल का कोर्स करवाना है। तो सेम इसी प्रोसेस में हम सारों का जो पानी है वो निकालेंगे और फिर फ्रेश पानी किस तरह लगाना है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो यार ये 1 बाय 1 करके सारे बर्ड का जो पानी है वो इसमें निकाल लिया है और इसमें से जो है वो उनके बर्तन वगैरह सारे हमने वॉश किए हैं और अभी हमने सारों का पानी जो है निकाला हुआ है, ठीक है। और 1 बाय 1 करके हमने पानी भी लगाना है। तो आपको दिखाता हूँ कि पानी लगाने का तरीका कार क्या है। कुछ पेड़ को जो है वो सिंपल वाटर लगेगा जिनके बच्चे आए हुए हैं, और जिनके नीचे अंडे आए हुए हैं उनको भी सादा पानी लगेगा, और जिनका जो पेड़ जो ब्रीड नहीं कर रहे, ठीक है, जिनके 2 क्लच आ गए, 3rd नहीं आया, उनको जो है वो हम डी ब्रीडर लगाएंगे, ठीक है, पानी में डाल के। तो किस तरह लगाना है सारा मैं आपसे शेयर करता हूँ। तो यार अभी मैंने पानी चेंज किया तो मुझे आइडिया हुआ है कि ये जो फीमेल है बॉक्स से बाहर आई हुई है और पहले अंदर बैठी हुई थी। तो चेक करते हैं यार कोई अंडा वगैरह इसने नहीं दिया, मैंने खुद भी चेक नहीं किया। तो चलें, माशाल्लाह से यार इसका जो फर्स्ट एग है वो आ गया, ठीक है। और ये आज की जो डेट है वो बाहर मैं लिखता भी हूँ, मेंशन भी करता हूँ। तो ये पेड़ है माशाल्लाह से आज इसका पहला आ गया। फीमेल की जो झोल है वो बनी हुई है, ठीक है। वो फीमेल आपको देख सकते हैं किस तरह जो है वो नीचे से भारी हुई हुई है, मतलब कि बीच में और एग देने हैं। तो फर्स्ट एग माशाल्लाह से आज इस पेड़ का आ गया है। ये भी चले आज एक अच्छी चीज़ हो गई है। तो पानी जो है वो अब चेंज करने की बारी है। फीमेल को मैंने कहा पहले चेक कर लेते हैं क्योंकि वो बॉक्स से बाहर नहीं आ रही थी। तो बाहर निकाला, देखा माशाल्लाह से एक अंडा भी उसका आया हुआ है। तो यार ये पानी सबसे पहले उन पेड़ को लगेगा जिनके बच्चे वगैरह निकलना स्टार्ट हुए हुए हैं। तो ये पानी इसको लग गया, ठीक है। इसके बच्चे आए हुए हैं माशाल्लाह से, इसको भी लग गया है। 3rd पेड़ इसके भी बच्चे आए हुए हैं, इसके भी माशाल्लाह से बच्चे आए हुए हैं। और इसके तो बच्चे मैंने आपको ब्लू के पेड़ के भी थोड़ी देर पहले दिखाए हैं। इसको भी जो है वो पानी लग गया, ठीक है। और इनके एग्स वगैरह आए हुए हैं, इनको भी जो है वो सादा पानी, सिंपल वाटर है ये, ठीक है। इनको भी सादा पानी लगेगा, इसको भी सादा पानी लगेगा, ठीक है। इस पेड़ ने अभी जो है वो एग्स वगैरह देना स्टार्ट किए हुए हैं। तो इसको जो है वो हम बल्कि कैल्शियम वाला पानी लगाएंगे इसको भी, और इस फीमेल को भी जो है वो कैल्शियम वाला पानी लगेगा, ठीक है। वो भी मैं लगाता हूँ और आपको बताता हूँ। इस फीमेल के बच्चे आए हुए हैं जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको दिखाए हैं। और ये बाकी जो सिंपल वाटर है ये 1 बाय 1 करके इन पेज को लग जाएगा। इसके माशाल्लाह से बच्चे मैं आपको दिखाता हूँ। और इस पेड़ के माशाल्लाह से बच्चे आए हुए हैं। तो ये माशाल्लाह से बच्चे आए हुए हैं, और कुछ बच्चे इस पेड़ के भी आए हुए हैं माशाल्लाह। ये फीमेल हमारी लाडली फीमेल है। इसके माशाल्लाह से बच्चे आए हुए हैं। एक जो अंडा है वो उसका ख़राब होया हुआ है, लेकिन अंडा एक पड़ा रहने दिया करें, उससे ये होता है कि जो बच्चे होते हैं उनमें स्प्रेड लेग्स का इशू नहीं आता। एक अंडा हमें पड़ा रहने दिया है और ये पानी हम उठाते हैं, और जो बच्चे आए हुए हैं जिनके अंडे आए हुए हैं उनको जो है वो भी ये कैल्शियम वाला वाटर लगेगा, ठीक है। और उसके बाद ये डी न्यूट्रिकल है, ये भी हम 100 फुट पे उन पेज को डालेंगे जिनके अंडे वगैरह आना स्टार्ट हुए हुए हैं। और उसके बाद जो पेज ब्रीड नहीं कर रहे उनको जो है वो फिर डीप ब्रीडर यूज़ होगा। तो यार ये आ गया हमारा पानी, ठीक है। इसके अंदर हमने अब बनाना है डीप ब्रीडर। तो यार जैसा कि ये पानी जो है वो 1.5 लीटर है, ठीक है। 1 ग्राम इसमें ये आ गया, ठीक है। और हाफ से आपने फिर डाल देना है, ठीक है। ये 1.5 लीटर में आपने 1.5 ग्राम वो डीप ब्रीडर डालना है, ठीक है। ये अब सारे उन पेज को लगेगा जो कि ब्रीड इस टाइम पे 2nd क्लच कर चुके हैं या 1st क्लच कर चुके हैं, और उसके अलावा बाकी सारे पेज को लगेगा, ठीक है। तो यार पानी जो है वो अच्छी तरह हमने मिक्स कर लिया है, और 1 बाय 1 करके पेज को लगाते हैं, ठीक है। सबसे पहले ये आ गया ब्लू का पेज, जिसके भी हमने थोड़ी देर पहले बच्चे उठाए थे। उसके बाद ये येलो का एक पेड़ है, ठीक है। उसके बाद ये एक ग्रे का पेड़ है जिसके भी थोड़े दिन पहले बच्चे उठाए हैं, ठीक है। ये कोर्स लाजमी होता है, आपने कोर्स जो है बर्ड्स को करवाना होता है, ठीक है।
उसके बाद ये एक वाइट इंटू येलो का पेड़ है जो कि फीमेल बिल्कुल ब्रीड के लिए रेडी हुई हुई है। एक उसके अलावा ये पेड़ है हमारे पास, ठीक है, ये भी येलो का पेड़ है, ये भी येलो का पेड़ है, ठीक है। और इसको भी हमने वो लगाया सिंपल वाटर, दो को भी हमने कैल्शियम वाला पानी लगाना है। उसके अलावा एक ये राह का पेड़ है, इसको भी डीप ब्रीडर का पानी लगेगा। और इसके जो पानी के बर्तन मैंने निकाले ही नहीं है, तो इसको सबसे पहले वॉश कर लेते हैं। तो ये बर्तन इसका वॉश हो गया और ये इसको जो है ये भी डीप ब्रीडर इसको भी लग गया और इसको भी लग गया, ठीक है। और उसके अलावा उन पेज को लगाना है जिनके पास अभी तक अंडे वगैरह नहीं आए। एक ये सारे नीचे ग्रीन के पेड़ लगे हुए हैं। तो यार ये पानी जो हमारा ख़त्म हो गया। अब हमने बनाना है कैल्शियम वाला पानी जो कि उन पेज को लगेगा जिनके अंडे वगैरह आ रहे हैं हमारे पास। तो यार ये थोड़ा सा ही पानी है क्योंकि दो ही बच्चे जो हैं वो ब्रीड कर रहे हैं, तो हम इसमें ज़रा सा ही डालेंगे, ठीक है। ये इनफ है। इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद जो है एक ये पेड़ है जिसके अंडे वगैरह हमारे पास आ रहे हैं, ठीक है। और एक ये पेड़ है जिसका आज फर्स्ट एग आया हमारे पास। तो ये दोनों फीमेल्स को लग गया है। और अब जो है वो ग्रीन सिटी को पानी मुझे लगाना याद नहीं रहा, तो अभी इनको भी पानी वगैरह लगा लेते हैं। तो यार माशाल्लाह लाजमी बोला करें, ठीक है, कोई भी चीज़ देखा करें तो। उसके अलावा ये हमारे कोई ब्लू सिटी के पट्टे हैं जो कि नेक्स्ट ईयर के प्रिपेयर होगा। एक बीच में वायलेट का पड़ा हुआ है, ठीक है, ये आ गया माशाल्लाह से वायलेट सिंगल फैक्टर और बाकी ब्लू सिटी जो है हमारी एवरी का सबको लग गया, ठीक है। और अब फाइनली बारी आती है इनको दाना वगैरह लगाने की। दाना जो है वो मेरे पास इधर एम्प्टी हुआ है। 7 बॉक्स से 7 जो रूम है उससे दाना वगैरह लाते हैं और फिर 1 बाय 1 करके अपने सारे बर्ड्स को जो है वो सीड मिक्स लगाते हैं। तो यार सीड मिक्स जो है हमारी वो भी एम्प्टी हुई है, ठीक है। एक जो है इसमें से बाउल निकल आया है, तो पेज को लगाते हैं। और उसके अलावा ये काले चने भी पड़े हुए हैं, ये भी उन पेज को लगेंगे जिनके बच्चे वगैरह निकले हुए हैं। तो काफ़ी अच्छे से जो है ना ये नरम वगैरह हुए हुए हैं, ठीक है। ये देखें, तो ये सिर्फ उन्हीं पेज को लगेंगे जिनके बच्चे वगैरह आए हुए हैं, ठीक है। बाकी जो पेज हैं उनको जो है वो बेर लगेंगे, ठीक है। बेर का सीज़न आए हुए अपने बर्ड्स को यूज़ करवाएं, काफ़ी बेस्ट चीज़ है और ब्रीड से भी बहुत जल्दी लेके आती है बर्ड्स को। तो 1 बाय 1 करके जो है वो भी सब बर्ड्स को सीड मिक्स लगाते हैं, ठीक है। तो ये जो क्वांटिटी आपने रखनी है वो मुझे लग रहा है यहाँ से गिरेगा, बस आपको चेक करवाते हैं जल्दी जल्दी। जो क्वांटिटी आपने रखनी है उन पेज को जिनके बच्चे वगैरह आए हुए हैं वो मैं तकरीबन एक फुल जो है ना वो डाल देता हूँ इनको, ताकि बच्चों को अच्छे से अच्छे फीड हो। तो ये फुल भर के मैंने इनको डाल दिया है। बाकी जो ये होता है ये तकरीबन मेरा 2 पेज को लगता है, लेकिन जिनके बच्चे वगैरह आए हुए होते हैं मैं कोशिश करता हूँ ये जो है वो फुल करके वो उन पेज को लगा दूँ जिनके बच्चे वगैरह मेरे पास आए हुए हैं। तो यार 1 बाय 1 करके मैं इनका सीड मिक्स लगाता हूँ, ठीक है। सीड मिक्स लगा के आपको उसके बाद सॉफ्ट फूड की जो डिटेल है वो बताता हूँ। तो यार 1 बाय 1 करके सारे बर्ड्स को जो सीड मिक्स लग गया है और सारे जो बर्ड्स हैं वो आ रहे हैं और सीड मिक्स को इंजॉय कर रहे हैं, ठीक है। 1 बाय 1 करके हमने सारे पेज को माशाल्लाह से लगा दिए। और अब जो बारी आ जाती है वो हमारे सॉफ्ट फूड की है, जो कि काले चने हैं और बेस्ट हैं। ये 1 बाय 1 करके उन पेज को लगेंगे जिनके बच्चे आए हुए हैं। तो यार देख सकते हैं पेज जो है वो किस तरह जो है वो जल्दी जल्दी आ गया खाने के लिए। और अब इसका भी दिल कर रहा है खाने में, क्योंकि सारों के बच्चे माशाल्लाह के बॉक्सेस में आए हुए हैं, ठीक है।
जिसका भी दिल कर है, ये लो भाई, खा लो खा लो। तो यार क्वांटिटी आपने देख लिया क्या क्वांटिटी लगाई है सबको। और ये कुछ राह के बच्चे वगैरह आए हुए हैं, उनको भी हम सेम क्वांटिटी जो है लगाते हैं। तो यार काले चने अपने बर्ड्स को डाला करें जब बच्चे आए हुए होते हैं, बच्चे काफ़ी अच्छा ग्रो करते हैं। ये फीमेल बाहर नहीं आएगी, पता नहीं इतना गुस्सा क्यों करती है। और उसके बाद इस पेज के भी बच्चे आए हुए हैं कॉकटेल के। तो ये देखिए किस तरह घूम रहा है सॉफ्ट फूड के लिए, तो इसको भी हमने लगा दी। उसके बाद ये जो पेड़ है इसके बच्चे मैंने आपको दिखाए हैं। तो सारे पेज को जो सॉफ्ट फूड लग गया, ठीक है। और अब बारी आ जाती है सब पेज को 1 बाय 1 करके बेर लगाने की। तो यार बेर की जो क्वांटिटी है वो 2-3 आप डाल दिया करें, ठीक है। और इस तरह जो है 1 बाय 1 करके हम बर्ड को बेर लगा देंगे, ठीक है। बेर सिर्फ उन पेड़ को लगेंगे क्योंकि कच्चे हैं और सख्त होते हैं। सिर्फ उन्हीं पेड़ को लगेंगे जिनके जो बच्चे वगैरह ना वो नहीं निकले हुए, ठीक है। वो पेड़ जो अभी ब्रीड करेंगे या कर रहे हैं या एग्स पे हैं, उनको जो हम लगा सकते हैं। तो जिन पेड़ के बच्चे निकले हुए हैं उनको काले चने या तो फिर एग ब्रेड चलेगी, ठीक है। तो इस तरह 1 बाय 1 करके सारे पेड़ को जो है वो हम लगा देते हैं। और मिलता हूँ इन सब को सॉफ्ट फूड लगाने के बाद। तो यार 1 बाय 1 करके सारे जो पेयर्स हैं उनको बेर वगैरह लग गए हैं और सारे जो पेयर्स हैं वो इंजॉय कर रहे हैं, ठीक है। ये भी सारे खा रहे हैं, ये भाई भी बेर खा रहे हैं। तो 1 बाय 1 करके सारे जो पेयर्स हैं ना इनको बेर लग गए हैं, जो कि इस टाइम पे जिनके अंडे या बच्चे नहीं आए हुए, जिनके अंडे बच्चे आए हुए हैं उनको सारों को जो है वो हमने काले चने डाले हैं, ठीक है। और यार यहाँ का तो काम हमारा फिनिश हो गया है और नीचे चलते हैं इसके बाद। और नीचे जो है वो बच्चों को हैंड फीड करवानी है, खुद भी रेडी होना है, शॉप पे भी जाना है और वो सारा जो प्रोसेस है वो इसके बाद अब शेयर करते हैं आपसे। तो यार ये चने जो है वो बच गए हैं, एवरेज जो हमने लॉक कर दी है, ठीक है। और फिर जो है वो अब खाएँ पियेंगे, जाके अपने बच्चों को फीड वगैरह करवाएंगे, ठीक है। अभी हम नीचे चलते हैं और जो बच्चे आए हुए हैं उनको हैंड फीड वगैरह करवाते हैं और उसके बाद पैकिंग का क्या प्रोसेस है वो आपसे मैं शेयर करता हूँ। तो यार फाइनली फीड जो है हमारी बन गई है, ठीक है। मैं तैयार करा दिया ऑप्टिग्रो, ठीक है। और ये बच्चे माशाल्लाह सारे जो हैं भूखे हुए हैं इस टाइम पे, फीड करवाएंगे और वो उन भाई को भेजेंगे। तो यार अगर फीड आपको नहीं करवानी आती उसकी डिटेल वीडियो मेरे अकाउंट पे लगी है टिकटॉक पे, यूट्यूब पे, ठीक है। ये सारे बच्चे इस टाइम पे भूखे हुए हैं, ये सारे जो बच्चे वो जाने लगे हैं, ठीक है। अलविदा करते हैं इनको थोड़ी देर में, ठीक है। माशाल्लाह से ब्लू भी हैं, ग्रे भी हैं। ग्रे जो है कोई और भाई है उन्होंने लेने हैं। तो ये बच्चे हैं सारे, इनको फीड करवाते हैं 1 बाय 1 और फिर इनको जाके कार्गो लगवाते हैं, ठीक है, माशाल्लाह। तो यार फाइनली जो बच्चे हैं ना वो हमने पैक कर दिए भाई के, जिसमें 5 जो है वो येलो रिंग नेक के हैं और 3 जो है वो ब्लू के हैं और 1 जो है येलो का। माशाल्लाह से हेल्दी एक्टिव बच्चे सारे, ये देखें 1 2 3 4 सारे माशाल्लाह से हेल्दी एक्टिव बच्चे हैं। और ये भाई को जो है वो कार्गो होने लगे हैं। बच्चे जो हैं एक्टिवनेस ही आपको इस तरह शो हो जाती है कि बच्चे जो हैं वो घूम फिर रहे हैं, चल फिर रहे हैं, ठीक है ना। ये 9 बच्चे माशाल्लाह से शायद भाई को भी कार्गो होने लगे हैं। तो यार मैं ख़ुद भी तैयार हो गया हूँ और बॉक्स जो है वो भी हमने रेडी कर लिया बर्ड्स के लिए, ठीक है। ये अच्छी तरह से इसको मैंने टेपिंग भी कर दी है, वेंटिलेशन के सुराख भी कर दिए हैं और बिल्कुल जो है वो 100% अपनी तरफ से श्योर कर दिया है कि यार ये ऑल ओके है। और अब फाइनली जो है वो हम अड्डे पे जाने लगे हैं और इसको जो है वो जाके गाड़ी वाले को देते हैं, उसे डिटेल शेयर करते हैं और आगे सारी डिटेल जो है वो जो कस्टमर हैं उनसे शेयर करते हैं, ठीक है। तो यार फाइनली उसके बाद हम अड्डे पे आ गए और चेक करेंगे जो गाड़ी है वो हमने किस गाड़ी पे रखवाना है। ये जो गाड़ी है ये मर्दानी गाड़ी है जिसपे हमने कार्गो भेजने हैं। और यार ये गाड़ी जो है वो मर्दान की मिल गई है, ठीक है।
तो इस तरह जो है हमने आगे कार्गो चेक करना होता है, कौन सी गाड़ी क्या जो गाड़ी होती है उस पर देना होता है। तो यार उस गाड़ी वाले को देते हैं और सारी डिटेल जो है मैं आपसे वो जो कस्टमर है उनसे शेयर करता हूँ। तो यार ये तरीका होता है कार्गो लगवाने का। इस तरह हम अड्डे पर जाते हैं, बच्चों को अच्छी तरह से पैक करके रिसीवर की और ड्राइवर की आपस में बात करवा देते हैं का भाई किस जगह से उन्होंने कार्गो को जो है वो रिसीव करना है। तो यार इस तरह जो है वो कार्गो हम लगाते हैं और साथ ही मैंने उनको बता दिया कि आपने फ्रंट पे रखना है। तो यार सारी डिटेल शेयर कर दी थी और अब फाइनली बारी थी शॉप पर जाने की। तो यार आज का अगर व्लॉग आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।